गुड इवनिंग डियर फ्रेंड्स। आज हम डिस्कस करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन मैफाइटिस के बारे में। दोस्तों, मैफाइटिस जो है बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है इन द ट्रीटमेंट ऑफ द रेस्पिरेटरी ट्रबल्स। और बहुत ज़्यादा अगर खांसी किसी भी पेशेंट को आ रही है तो मैफाइटिस लोअर पोटेंसी में 1x to 3x में अगर आप यूज़ करते हैं तो 100% जो है ऐसा बोरिक मटेरिया मेडिका में मेंशन है कि आपको जो है रिजल्ट मिलते हैं खांसी को ठीक करने के लिए। तो आज की जो टिप्स थी, मैफाइटिस को 1x to 3x में हमें यूज़ करना है वूपिंग कफ के लिए, खांसी के लिए। इसी प्रकार की जो वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। दोस्तों, जो भी मेरे व्यूअर्स हैं, आप ज़रूर किसी भी होम्योपैथिक फिजिशियन के संपर्क में रहें और सेल्फ मेडिकेशन से बचें, जिससे होम्योपैथी का आपको सही लाभ मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।